हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू शाम की भूख एपिसोड 2। तो शाम को लगती है छोटी सी भूख, तो मन करता है कुछ चटपटा और टेस्टी खाने का। तो आज हम बनाते हैं यम्मी यम्मी से स्ट्रीट स्टाइल नूडल्स। तो सबसे पहले हम लेंगे पैन, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा डालेंगे अनियन, सॉटे कर लेंगे थोड़ा सा कैप्सिकम, उसमें थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और थोड़ा सा डाल देंगे ब्लैक पेपर। फिर उसमें डाल देंगे सॉसेस, थोड़े से चिली फ्लेक्स। सो साइड में मैंने रख दी है अपने नूडल्स, नूडल्स को भी बॉयल करने के लिए रख दिया है। फिर हम डालेंगे सॉसेस, रेड चिली सॉस, सोया सॉस, विनेगर। उसको अच्छे से सॉटे कर लेंगे। देन हम ऐड कर लेंगे अपने बॉयल्ड नूडल्स और 5 मिनट करेंगे कुक। और हमारी शाम की भूख के लिए बढ़िया सा और टेस्टी सा स्नैक है रेडी। सो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बाय बाय गाइस।